इंदौर से हैं कर्नल वर्मा जी, स्वागत है आपका। हेलो। हेलो, नमस्कार। नमस्कार सर, कैसे हैं आप? बढ़िया है, सब आपका आशीर्वाद है। आप सुनाएं कैसे हैं? हम ठीक हैं। यहाँ पानी गिर गया हमारे इंदौर में तो बहुत। जी, यहाँ पे भी हो रही है बहुत बारिश। आदाब भाई साहब। जय हिंद, स्वागत आपका बहुत बहुत वर्मा साहब। बहुत बढ़िया, देखिए आपके सामने पेश हो गए हैं। हमको तो दिख ही नहीं रहे आप, तो हम तो खाली बस फोन से ही बात कर रहे हैं खाली। अच्छा, क्यों लाइट गई? नहीं, हमारे टीवी में आई नहीं है ना आप। हकीम साहब, इनके यहाँ पॉपकॉर्न चैनल आता है जहाँ पे अच्छा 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 अच्छा। और वो ये आपसे पूछना ये था मेरे को, ये जो सादे की जो पुड़िया आती है, तो इसमें तो एक पुड़िया में तो बहुत सारा जो सांदा है, तो ये पूरा एक शादी उबालना है क्या? ठीक है ठीक है। 50 ग्राम के करीब है वो, मतलब ऐसा। हाँ हाँ, देखिए जो शानदार जो है वो ये पुड़िया आप उबालें और सुबह को उबालें, और फिर इसका जो बचा हुआ हिस्सा है उसे रख लें, फेंके नहीं। फिर इसे शाम को भी पानी में डालकर उबालें। ये 2 टाइम काम आता है, लेकिन एक आदमी के लिए काफ़ी होता है। और अगर इसको और भी बेहतर बनाना है तो इसमें 1 चम्मच 2 चम्मच अलसी को कूट कर डाल दें, तो ये जो शानदार 10 गुना तेज़ काम करने लगता है। जी, कोई और सवाल कर्नल वर्मा जी आपका? हाँ, तो ये कितने दिन तक पी सकते हैं? इसमें खाली एक ही दिन पियेंगे, 2-3 दिन पिए? नहीं, एक पुड़िया को 1 दिन पीना है, 2 बार। और आप यूँ समझ लें कि ये जोशादा दुनिया की बेहतरीन दवाओं में से है, जो आपके जिस्म से बुखार और सर्दी को निकालने की ताकत रखता है ओरिजिनल तरीके से। तो क्योंकि ये बहुत पुराना तरीका इस्तेमाल है और इसी से दवाएं बनती हैं। अगर दवाओं को इस तौर पर दिया जाए तो लोग घबराने लगेंगे, लेकिन सिर्फ वाहिद यही नुस्खा ऐसा है जिसे लोग बाकायदा जानते हैं, वरना सारी दवाओं की जानकारी पहले लोगों को होती थी। अब सिर्फ जो रॉ मटेरियल में ये नुस्खा ही चलता है, बाकी सब प्रोडक्ट बन गए हैं, वरना पहले प्रोडक्ट नहीं होते थे, इसी तरह के सारे नुस्खे आते थे।